So do that also. The adagio menjesta na viduya. So meeting am kamo encourage mama do. Hey, so kam na. Hey, okay. Go sa ayugo doja kam so lungo goram. Gam kingo bitum peso. Muni ka tinure mo ka doy posar lale erpa mo ka ek posar etchipu. Nule uge lagi tanin jitarin la. Kito mula gang burangye. Gang burangye tagap cerito. Yok isem dulu pilih mahawalo ni kan, mukil kardikan. So nam terbiar asal mu development scheme jiniram lah. Or nam terbiarnya dua tu tarik nulgai muka anam. Kedam pilih mahagde, kedam pilih mahukka. Kan berano, akam menulah butuh baralo. Jiman senior niinge, ked pilih nama, ohamu tu bitka. Ulo pilih pakun hodo terbuat itu. Development tam MLS ab jitare, mukam jitare, munye juga belain jitare. Kita hari itu tu nyok isi jaga lagi, mungkin lagi tanya. Osi sija letes mori tu dah ke, jiling nama MLS abu ke, ngomu lagi ribalan jiling nama sinul lampum pemiam isi gak balail, tengkam jiling pan lah. Amnya ajun GPS ab nam direction nam ngomu jipan eh, lampum ni ngam jalur jingling mabka, ahan iya mau mabka, MLS abu ke amin ngam bud nam mau mabka, ngom amin ngam bud nam mau mabka, utuh garalonian aramam. Ia kami berdua pada jalur cingling mabe, bersa barago, nak berlayar kami menyaritka. Isam tu pada lagi. Mungkin yang hermado isi yang kami faham tu pertengkia lambat biar ikardo. Hari mabekka. Isam jenis kami lebih naling la tuduh 24 hour mana, payudah kami niaga quality kami letka. Oke, hari kalau so itu barago ni arum ia dopan tengkam bersa barago, ribung mudah naikka. Mula MLS sah ke jeling nama la, kalau ngombe kita asing la, riba eva la, gindunya kan pawa la, solusi jeling ni. Okey, awal tu hara jitare nulam, jisse nyode dohi pa. Oh, jitado alam, bajiri kuni, nuluk moramam kam allo gulo, mula kam kari napla. Okey, si hari bodingnya altare. Jago, pandunya iye, hut jago tangkan dosam jitan hal, aja bimbu pikul bersoge. Jila sah, doi jadi, angul ke asahakam no cintari ngoh cintari, awam doi, no ka gokum gopa gowe gadul, no final jamur gadul soge, angli tu kai, he na, holak ber, si development te aci ai jari si dodo, onam, namul kapa kaj do, usamu public leader public soge. GPC is awakan dulu lah mau camping mana deh, sek motor sama hara, abang ab chair ala dua motor, sek kuah hara, nali go, nali go mul kuah tujo, ribam tujo, oh apa sih, nampaya lingco, lupa padam so, ikut public speech,
आप MLA है, आपका नॉलेज में नहीं है क्योंकि इवेंट क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, रास्ता हम लोग बनाते जा रहा है तो SP और DC भी हमको नहीं बताया वो चीज़। तो रिसेंटली सर 2-3 दिन पहले का ही घटना है। नहीं, हम तो कल भी आया था इधर और परसों भी आया था, ऐसे तो हमको कोई खबर नहीं मिला। 2 दिन से विजिट चल रहा है। हम तो 24 आवर्स चीफ गेस्ट बन के इधर घूम रहे हैं। लेकिन इंसिडेंट हुआ आपको पता ही नहीं है? हमको तो कोई भी नहीं बताया, ना DC बताया, ना SP बताया, ना कोई पब्लिक बताया, ऐसे तो कोई इवेंट हमको नहीं बताया। और सर ये जो गोपुर से जो जो कैपिटल का अंदर जो 6 किलोमीटर आता है वहाँ पे कुछ एविक्शन का भी कुछ प्रॉब्लम है, आदमी लोग कॉम्पेंसेशन क्लेम कर रहे हैं ऐसे सुनने को मिल रहा है सर। नहीं देखो, ये जब बस्ती या कोई शहर या कुछ गाँव बस जाता है उन लोग को तो रास्ता चाहिए, तो बिना रास्ता से तो होगा नहीं है। वो लोग कॉपरेशन देना चाहिए हमारा हिसाब से, जैसे कि अभी ब्याते है, ब्याते से लेकर के उधर तक 3 नाली तक है, तो वो एग्जिस्टिंग रोड है, एग्जिस्टिंग रोड का ऊपर में वो लोग अपना मन मर्जी बैठेगा वो तो गलत बात है। एग्जिस्टिंग रोड को अभी वाइडनिंग करने जा रहा है वो हम लोग किसके लिए करने जा रहे हैं? वो हमारा वो जो पब्लिक के लिए करने जा रहे हैं उस पर तो हम लोग बैठेगा नहीं है, बस्ती आदमी बैठेगा नहीं है। कोई उधर का बस्ती जो उधर का बस्ती लोग वाइडनिंग करने से उनके लिए फैसिलिटी अच्छा होगा, तो ये तो या तो वो लिख देना चाहिए कि हमको रास्ता नहीं चाहिए, लिख दो हम रास्ता बंद कर देगा, रास्ता कहीं पर ले जाएगा, है कि नहीं? उन लोग लिख देना है कि हम लोग को रास्ता नहीं चाहिए, आज से हम लोग को रास्ता नहीं चाहिए, और रास्ता नहीं चाहिए बोल करके लिख दो बस। हम लोग रास्ता को कहीं क्या ये हैंगिंग ब्रिज बना करके जो बना करके भी ले जाएगा, लेकिन उन लोग के लिए हम लोग काम कर रहे हैं, उन लोग कोऑपरेशन देना है, पब्लिक उल्टा कोऑपरेशन देना चाहिए। रास्ता नहीं होगा तो वो बस्ती क्या करेगा? सर NIT तक तो सर रोड बन जाएगा, लेकिन सर वहाँ से फिर 4 किलोमीटर सर्कल हेडक्वार्टर जो है उसका क्या होगा सर? उसके लिए हम प्रपोजल ऑलरेडी डाल चुका है। हम लोग 4 किलोमीटर नहीं है, हम इसको पाके के संग लिमी तक कनेक्ट करने के लिए उसको पूरा हम लोग डाला है, तो क्योंकि इसलिए हम अनाउंस नहीं किया, इसलिए हम नहीं बोलता है, इसके लिए हम इसलिए नहीं बोलता है कि अभी तक सेंक्शन नहीं हुआ है, लेकिन हाँ अभी हम जो ये तो अभी वो प्रपोजल हम लोग दे चुका है सेंट्रल को, और अभी हम लोग इसको कनेक्टिविटी के लिए हम PMGSY में भी कुछ ट्राई कर रहा है, जैसे कि अभी संगदू पोता को सिर्फ नहीं है, ब्याते ब्रिज को बनाना है, हमारा वो लाओ न्योइन और प्लाप जो है रूस जो उसका बस्ती पूरा और तपियोसो जो है वो लेफ्ट पड़ा हुआ है, अभी तक कनेक्टिविटी नहीं है, उधर से आदमी पैदल आता है, पैसा पहले बहुत बार पैसा सेंक्शन हो चुका है, पैसा मिसयूज हुआ है, कौन मिसयूज हुआ नहीं हुआ हम तो उसको ढूंढने नहीं जाएगा। इंक्वायरी क्यों नहीं कराते हैं? इंक्वायरी क्यों करेगा हम, हमारा जो पब्लिक हमारा कंप्लेन नहीं दे रहे हैं, पब्लिक कंप्लेन देगा जरूर इंक्वायरी डालेगा। यहाँ का यूथ लोग सर कंप्लेन दिया बोल के पहले सुनने को मिला था। हम तो हमारा हाथ में कुछ भी आया नहीं आज तो। सर यहाँ पे नेटवर्क का भी काफ़ी प्रॉब्लम है, इतना बड़ा बड़ा यहाँ प्रोजेक्ट है, NIT है, लो कॉलेज है, फिर भी सर यहाँ पे नेटवर्क का इतना प्रॉब्लम है? नेटवर्क के लिए हम लोग अभी ऑलरेडी हमारा NIT वाला ने कोई नेटवर्क लिया है, और अभी हम लोग का जो उसका जो BS चैनल का तो पहले से इंस्टॉल करके रखा है, वो लोग सिर्फ वही है कि इधर का जो कार्यकर्ता मतलब कर्मचारी लोग जो सरकारी जो BS चैनल का आदमी लोग वो लोग अच्छा से ये नहीं कर रहा है, इसलिए वो बारे में हम लोग बार बार DC को हम बार बार लिख रहे हैं, बार बार DC को बोल रहा हूँ, और ये DC लोग का काम है, ये लोग का कनेक्टिविटी क्या करना है कैसे करना है वो लोग साथ देना चाहिए। वो अभी जो इवेक्शन करना है वो तो इवेक्शन तो क्या है, अभी तो सरकारी का एक आंदोलन ये बात चल रहा है, नो लैंड नो रोड, नो लैंड नो डेवलपमेंट, वो बात चल रहा है। जब जमीन जैसे आज ये डेवलपमेंट किस लिए आया, ये जमीन दिया है हमारा ग्राम मेंबर ने, हमारा जिला ने, हमारा बस्ती आदमी ने, ये जो अभी रास्ता में इसलिए बनाया है कि इन्होंने जमीन दिया है, ये पूरा इतना एरिया जमीन दिया है हम लोग को, बच्चा लोग का हेलने के लिए सब कुछ
सरकारी का जो फिटनेस प्रोग्राम है, खेलो इंडिया है, सब कुछ है, तो लेकिन अभी हम लोग का जमीन नहीं मिलने के वजह से बहुत सा स्कीम ऐसे पहले होकर अरुणाचल से वापस जा रहा है। उसके लिए हमारा संसद का जो मंत्री, जो हमारा किरण रिजिजू साहब का जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर होते समय में, इसके लिए भी एक क्वेश्चन हुआ है, लेकिन क्यों सरेंडर हुआ? क्योंकि हम लोग का पब्लिक और हम लोग का आदमी कोऑपरेशन नहीं देने के वजह से, जमीन नहीं मिलने के वजह से कुछ स्कीम सरेंडर होते हैं। यहाँ का पंचायत लीडर होने का नाते तो आज हमारा ये है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम तो दिल से थैंक यू बोलना चाहता हूँ हॉनरेबल MLA 14 डेमोक श्री तनाहाली अच्छी को हम दिल से थैंक्स देना चाहता हूँ। हम सिर्फ ने मेरा जितना भी पंचायत का ओर से उसको मेरा ग्राम है, गांगबुरा है, पब्लिक है, उसका तरफ से हम भी साथ ही साथ हम दिल से थैंक्स बोलना चाहता हूँ। और उसका बाद ये है आज का ये जो हमारा यहाँ बहुत अच्छा से एकदम प्रॉपर पब्लिक प्रॉपर्टी के लिए हमारा हॉनरेबल सर ने अपना लेटपन से आज हमको बियर किया है, एक रेस्टोरेंट दिया है, उसका इनॉग्रेट करना था, आज हम लोग कर लिया। तो उसका ये से लेके हमारा संगतुपोटा सर्कल क्रिकेट एक हम टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया है, तो उसका टूर्नामेंट भी अभी चलते रहेगा और उसके बाद इनॉग्रेट भी हो गया, तो उसको यूटिलाइज करने के लिए ही रेस्टोरम को हमको चाहिए था, तो उसको पर्स दे एनुग्रेट में हमको एनुग्रेट का साथ में हमको यूटिलाइज करने के लिए हम रेस्टोरम को ये किया यूटिलाइज करेगा बोल के ये 2020 को ऑर्गेनाइज किया। आप यहाँ का इलेक्टेड लीडर है, GPC चेयरपर्सन है, आपका यहाँ जो काम हो रहा है, जो हाईवे बन रहा है, जो रोड बन रहा है, लोग काफ़ी प्रॉब्लम दे रहा है बोल के सुनने को मिला है, यहाँ का लोकल आदमी भी एक दो है, उसके ऊपर में आप क्या कहेंगे? इस तरह का क्यों प्रॉब्लम दिया जाता है? डेवलपमेंट को क्यों हैम्पर कर रहा है ये? उसको हम देखो ये स्पेशली ये टू स्टेट हाईवे को हम बात करेगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ही यहाँ का लैंड डोनर है। हम प्राउडली बोल सकते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट लैंड मेरा, इवन मेरा पंचायत से लैंड को हम लोग फ्री दे के हम लोग आप लोगों ने लैंड दिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक दो जो लोग हैं प्रॉब्लम काफ़ी दे रहा है बोल के सुनने को मिल रहा है। वो तो उसको तो हम मालूम नहीं, लेकिन मेरा जो पंचायत का ज्यूरिडिक्शन का अंदर में जो ये है उसका तो क्लियर कट हम लोग अभी लैंड को ऑलमोस्ट मेरा पंचायत का तो पूरा क्लियरेंस कर लिया, जो आर्ट कटिंग करना था वो तो कम्प्लीट करवा दिया हम। तो मेरा पब्लिक मेरा साथ है, जो हम बात किया उसको ये किया एज अ लीडर का हिसाब से माना, तो उसका हिसाब से आज हम मेरा जितना भी लैंड जो कंस्ट्रक्ट ये वाला वेडनिंग करना था उसको मेरा ज्यूरिडिक्शन में हम क्लियर करवाया। अनादर बस्ती में क्या है उसको तो हम अभी तक टच नहीं किया, जिला साहब है और उसमें भी पंचायत अपना पंचायत है, उसमें पंचायत लीडर है, तो उसे आप सवाल कीजिए। ठीक है।